हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। आज का हम अगला यूनिट है हमारे पास क्वांटम मैकेनिक्स। उसका फर्स्ट टॉपिक है वेव नेचर ऑफ पार्टिकल्स और भी है डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस। तो हम इसे समझने के लिए पहले हम देखते हैं कि वेव नेचर ऑफ पार्टिकल क्या कहता है। देखिए इसमें क्या है हमारे पास, इन्होंने डी ब्रॉगली ने ऐसा ये क्लियर किया कि जो लाइट रे है हमारे पास उसकी डुअल नेचर है। अब अगर रेडिएशन के डुअल नेचर हैं तो हमारे पास कोई भी पार्टिकल, कोई भी मटेरियल है तो उनके भी डुअल नेचर होंगे। इन्होंने ये बात कही है। किसमें हम देख रहे हैं? वेव नेचर ऑफ पार्टिकल। पार्टिकल के वेव नेचर को हम कैसे बता रहे हैं कि हमने लाइट से स्टार्ट किया है कि लाइट के देखते हैं कि ये डुअल नेचर कंसिस्ट कर रहा है। तो हमारे पास जितने भी यूनिवर्स में मटेरियल है, मूविंग मटेरियल, सपोज हम बुलेट ले लें या फिर कोई बॉल ले लें, तो अगर वो दो मतलब मूविंग मटेरियल हैं, उनके कुछ मास हैं तो उनके भी डुअल नेचर होंगे। तो इन्होंने कुछ बातें कही हैं कि जिस तरह से इलेक्ट्रॉन के और प्रोटॉन या फिर अदर पार्टिकल के आप जानते हैं कि उसके डुअल नेचर होंगे, तो उसके क्या होंगे, डुअल नेचर में क्या क्या आता है आपके पास कि वो वेव नेचर का भी होगा और पार्टिकल नेचर का भी होगा। अगर वो वेव नेचर का है तो कुछ ना कुछ उसकी वेवलेंथ होगी। अब अगला इन्होंने डी ब्रॉगली ने ये क्लियर किया कि लाइक पार्टिकल मटेरियल के भी डुअल नेचर हैं। अब अगर डुअल नेचर हैं, वेव नेचर हम कैसे डिफाइन करेंगे? हम उसकी वेवलेंथ वैल्यू निकाल के। तो वेवलेंथ वैल्यू हम कैसे निकालते हैं? लेमडा की वैल्यू h/p। h क्या है हमारे पास? प्लैंक्स कांस्टेंट। p क्या है हमारे पास? मोमेंटम। किसी भी मटेरियल का हमारे पास मोमेंटम क्या है, जो भी थिंग आप ले रहे हो उसका। तो ये सारे पैरामीटर्स हैं आपके पास। v वेलोसिटी है, h प्लैंक्स कांस्टेंट, और प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू आप सभी जानते हो 6.63 10⁻⁻34। ये सारी चीज़ें हैं। अब देखिए मेनली हम क्या करते हैं कि ये जो फार्मूला में आता है आपके पास वेलोसिटी, ये डिफाइन करता है, ये बताता है हमारे पास कि किसकी वेवलेंथ क्या होगी। अगर कोई पार्टिकल मूविंग है, इट मीन्स उसकी कुछ ना कुछ वेवलेंथ है। अगर वो रेस्ट में होंगी, v0 है, v0 है, इट मीन्स समथिंग अपॉन में 0, तो इन्फिनिटी हो गया। तो उस केस में हमारे पास जो वेवलेंथ है वो हम क्या करेंगे? इन्फिनिटी आ जाएगा। तो इससे हमारा ये कंक्लूजन निकला कि अगर कोई पार्टिकल मूविंग में है तो उसकी कुछ ना कुछ वेवलेंथ होगी एसोसिएटेड वेव की। आगे नोट में देखिए हमने क्या दिया हुआ है कि कोई भी जो पार्टिकल है उनके डुअल नेचर है, बट एक टाइम एक ही नेचर को वो कंटेन करेगा। अब एक क्वेश्चन और आता है कि आप बताइए कि क्या डी ब्रॉगली वेव लेंथ जो है वो डिपेंड करता है टेम्परेचर पर? तो आंसर आएगा यस। हम उसे कैसे रिलेट करेंगे? तो हम एनर्जी का फार्मूला निकाल के, हम सभी जानते हैं कि एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी ऑफ किसी भी मॉलिक्यूल्स के क्या होंगे? 3/2 kT। के क्या है हमारे पास? बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, T एब्सोल्यूट टेम्परेचर। वी नो द काइनेटिक एनर्जी, जो एक्चुअल आप निकालते हो काइनेटिक एनर्जी, जो किसी भी मूविंग चीज के लिए, जैसे इफ यू आर थ्रोइंग एनी बॉल, देन व्हाट इज द काइनेटिक एनर्जी देयर? देन दैट विल बी हाफ mv²। तो फ्रॉम इक्वेशन 1 and 2 वी कैलकुलेट क्या हुआ, हो गया हमारे पास mv² = 3 kT। यहाँ पर आपने देखा mv। अब देखिए ये हमने कैसे लिया, दोनों साइड से, लेफ्ट साइड एंड राइट साइड, दोनों साइड वी मल्टीप्लाई बाई m। तो हमारे पास क्या हो गया? m² v² = 3m kT। तो यहाँ से हमने mv की वैल्यू निकाल दी √3m kT। और mv क्या है? यू नो mv इज p। what is p? p is momentum here. Now we can calculate the value of lambda, which is wavelength. Then you have h/√3m kT। तो यहाँ आपने क्या देखा कि जो वेवलेंथ है दैट इज डिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर। इफ यू आर इंक्रीजिंग टेम्परेचर, दिस वन इज t। if you are increasing temperature, then wavelength will decrease. Now this is for your memory. Wave nature is only there
वेव नेचर कहाँ होगा, जहाँ पर कि पार्टिकल में, जहाँ पर किसी थिंग में क्या है, वेलोसिटी है। और साथ के साथ क्या है, जैसे रेडिएशन के डुअल नेचर होते हैं वैसे मैटर के भी डुअल नेचर होने चाहिए। ठीक है, अब हम देखते हैं कि जब हमने ये बताया कि पार्टिकल के भी डुअल नेचर हैं और किसी मटेरियल के भी हैं, तो हम दोनों को डिस्टिंग्विश कैसे करेंगे। तो हम ना पार्टिकल में एक स्मॉल पार्टिकल लेते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन्स लेते हैं, और हमने कोई मटेरियल का एग्जांपल लिया, लाइक बुलेट है, उसका मास हमने लिया है 20 ग्राम, उसकी वेलोसिटी है 330 मीटर पर सेकेंड। तो हम यहाँ से अगर वेवलेंथ निकालें, हम वेवलेंथ को फाइंड आउट करके ये बता सकते हैं कि विच मटेरियल विल हैव हाई वेवलेंथ और विच विल हैव लेस वेवलेंथ। तो देखिए यहाँ बुलेट के केस में आप क्या देख रहे हो, जब आपने लेमडा की वैल्यू निकाला तो यहाँ आया है 1 गुना 10⁻⁻34 मीटर, और इन केस ऑफ इलेक्ट्रॉन you have the value of 7 गुना 10⁻⁻10 मीटर, and you are knowing that if in power less numeric value is there present, then this will have high value। ठीक है ना, मतलब यहाँ पर क्या है, पावर में 10⁻⁻10 और यहाँ है 10⁻⁻34, तो एब्सोल्युटली दिस विल लेस वैल्यू ऑफ वेवलेंथ। यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, लेस वैल्यू है और ये हाई वैल्यू, यहाँ पर हाई वैल्यू है। इससे हमारे पास ये पता चला कि जिस थिंग का मास जितना ज़्यादा होगा उसकी जो वेवलेंथ होगी वो उतना ही कम होगा। तो हमारे पास ये कंक्लूजन निकला। लेकिन दोनों के ही क्या होंगे, दोनों ही वेव नेचर को कंटेन करेगा, दोनों के ही पास वेव नेचर होंगे। लेकिन फ़र्क ये होगा कि अगर किसी का मास ज़्यादा है तो उसकी वेवलेंथ कम होगी, और किसी का मास कम है तो उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी। और ये हमने यहाँ पर लिख दिया है, अगर स्मॉलर साइज की कोई थिंग है तो उसकी जो वेव होगी वो क्या होगी, ज़्यादा मेजरेबल होगी, मतलब इजीली आप उसे मेजर कर सकते हैं। और किसी की अगर साइज बड़ी है तो आप वेव किसी मतलब उस थिंग का जो वेव नेचर होगा वो आप क्या करेंगे, इजीली फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे, जबकि वेव नेचर दोनों के होंगे। थैंक यू, आप लोग इसे अच्छे से देख लेना।